हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। 4:30 बज रहा है अभी फिलहाल लिए। आज का ब्लॉग है, मैं जा रही हूँ सोहरा। हेलो गाइस, देखिए मॉर्निंग हो गया, सनसेट सनराइज हो रहा है, सनसेट नहीं। हेलो गाइस, ये वेदर काफ़ी क्लियर हो रहा है, विच इज़ अ गुड थिंग। धूप आ रहा है। सो गाइस, मैंने डिसाइड कर लिया मुझे क्या पहनना है। चलो जैसे रेडी होता है। सब लोग बहुत देरी कर रहे हैं, 5:30 को निकलना था, बट अभी सब लोग रेडी हो रहे हैं बस। अभी बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, पर कोई ना, इट्स ओके। चलो रेडी होते हैं, रेडी होने के बाद मिलती हूँ। बस ये हो गई मैं कुछ रेडी, और अभी चलो थोड़ा प्रिपरेशन आपको दिखाती हूँ, और थोड़ा रेडी सा होना है। बट लेट्स शो यू माय फिशीज। यहाँ पर बॉटल्स एंड प्लास्टिक्स। यहाँ पर रोटी बनाया जा रहा है, मम्मी रोटी बना रही है गाइस। हाँ गाइस, अभी हम लोग निकल रहे हैं। चलो चलते हैं। सब रेडी हो गया। मम्मी A few inches later. गाइस, हम लोग निकल चुके हैं। हाय बोल दो, हाय बोल दो, पीछे हाय करो, हाय करो, चैनल हमें। यस, लेट्स गो गाइस। तुम गाना ठीक सुना। गाइस, फर्स्ट वाला में पहुंच गया। आगे देखिए क्या, गाइस देखिए कुछ समझ नहीं आ रहा। ओह माय गॉश। हम लोग फर्स्ट वाटरफॉल में पहुंच गए अभी। गाइस कुछ दिखाई नहीं दे रहा, मैं आपको क्या दिखाऊं? यहाँ पर बहुत बड़ा पहाड़ है, पर नहीं दिख रहा। यहाँ से कौन सा? ये डिम्पल वैली। डिम्पल वैली। रास्ता इतना खाली मस्त सा। ये जलपरी जलपरी गाइस, यहाँ पर जलपरी भी है। गाइस, यहाँ पर जलपरी। चलो गाइस चलते हैं, चलो। ओ हेलो गाइस, चलो जल्दी चलते हैं। अब तो गाइस, हाँ हेलो, चलो चलो जल्दी चलो। खुश এদিকে লাগবো, এদিকে টিকেট টাকা লাগবো না, জানি না তো। চলো চলো चलो गाइस। 50? हाँ हाँ चलो गाइस। बारिश गिर रहा है और मेरे पास ना प्लास्टिक फ्री जोन। 1 2 3 4 5 या हाउ मच? 250 गाइस, मैं पैसा लेने जा रही हूँ यार। 50 रुपीज़ करके है टिकट का फीस। लाइक आई हैव टू गो। मैंने लाया नहीं पता अभिषेक कहाँ गया। गाइस, मैंने पैसा ले लिया। आजा, तुम भी चल।
जल्दी चलना, मेरे को वेट नहीं हो रहा, जल्दी कर। लोग जाके देख रहे हैं। ब्रदर लाइक कर रहा है। नहीं लाइफ नहीं रिकॉर्ड कर रहा है। हाँ पता हम लोग फर्स्ट था तो पता। अरे यार बारिश, मेरे को कवर चाहिए फोन का। हैंग मारेगा। नहीं वो जाएगा ना। पकड़ गाइस कैसा? ओह माय गॉड, फॉग। मोबाइल देखा फिर गिर जाएगा, देखना। हाँ चल, ये क्यों जा रहा है सामने? देखना अच्छा है, ये सब नीचे आएगा। देखना इसलिए आया जल्दी। भाग मत दे। नहीं मेरे को पागलपंती करने दे। नहीं गिरेगा फिर हो गया। तो आगे नीचे चलो, कुछ नहीं करना। जितना नहीं कहाँ पर हम कूद जाते हैं, कुछ होगा। यहाँ से हाँ भी अच्छा होगा, जूता पहन के ना। गाइस जल्दी चलो, आई कैन वेट। मम्मी चिल्ला, मम्मी और एक बार चलो और एक बार चिल्लाओ। हाँ क्या हुआ बेकार? ओह वाह कितना सुंदर है यार। गाइस मोबाइल लो, ये इंसेक्ट चल नीचे फॉल है। अभी पानी बारिश का टाइम ना, फॉल। वाह कितना ब्यूटीफुल है। क्या यार कुछ नहीं दिख रहा। देखना, हमको अच्छे से जंपिंग नहीं आता है। हम तुमको धक्का मार के गिराएगा, ठीक है? चिंता मत कर। अच्छा भूल गया था, रुक खेल रहा था। हम तुमको धक्का मार के गिराएगा। अभी तो भैया काश ये वेदर क्लियर होता ना, कितना मस्त व्यू आता। मतलब बारिश में जाना अच्छा ट्रेकिंग। हाँ पर बारिश में बेस्ट है। सो या बहुत सारा सीढ़ी है भाई, यहाँ पर कितना। अब पानी का आवाज सुने हो ना झरना का। लेट्स गो गाइस। गाइस फाइनली 1 2 and 3। ओह वाह मजा आया। ओह नीचे भी जा सकते हैं। मैं अभी और थोड़ा क्लोज जाऊंगी। वो बच्चा फोटो क्लिक कर रहा है, क्लिक करने दो। लेट्स गो क्लोज गाइस। ओ भाई मेरा मोबाइल का हालत नहीं पता क्या हो। ओ भाई क्या मस्त है यार। ऐसा पानी में उतरा था खत्म। लोग फोटो खींच देता है। 1 गाइस मैं ना पूरा भीग गई गाइस। देखो पूरा भीग गई मैं। ना मजा आ रहा है गाइस। अबे आप कैसे आ गए? गाइस अभी आया हम लोग का फैमिली। तो बारिश से आया रे अपने दोस्त से। हम लोग अभी नेक्स्ट स्टॉप पे जा रहे हैं, पर यहाँ पर पहले चाय पियेंगे अभी। चलिए चाय स्टॉप। क्या है तो गाइस को बताओ। नहीं पूरा काम समझा। चल जाके आएगा। चलो चाय पीते हैं। वाओ वेरी नाइस। मैं भी चिप्स खाऊंगी। कप नूडल्स खाना है। गाइस अभी नेक्स्ट स्टॉप पे जा रहे हैं। कुछ तो दिख रहा नहीं है। स्टॉप पर अभी आ गए हैं। हाँ ये वाखाबा फॉल्स ये हिंदी के। गाइस हम लोग अभी जाएंगे। यहाँ पर पूरा पहाड़ नहीं दिख रहा है क्योंकि बहुत ही ज्यादा फॉग है। पूरा ऊंचा पहाड़ है, यहाँ पर नहीं दिख रहा बिकॉज यू नो। चलो हम लोग जाते हैं। यहाँ पर पूरा फॉल्स का बहुत क्लोज व्यू मिलेगा। फॉल्स का ऊपर से व्यू मिलने वाला है। सो गाइस लेट्स गो गाइस। 2 hours later. वेलकम टू वाखाबा फॉल्स। यहाँ पर दो फॉल्स है। सो लेट्स गो गाइस। बहुत सारा सीढ़ी है यहाँ पे, बहुत ज्यादा।
गाइस यहाँ पर फिर से टिकट यहाँ पर 150, यहाँ पर 30 करके कितना पार्किंग पर? मजा आ रहा है तुमको? थैंक यू। जोर से आगे जाएगा अभी? क्या ही नहीं जाएगा, चल गाइस लेट्स गो। आई विश ये व्यू दिखा पाता। हाँ ना गिर गया तो ढूंढ के नहीं मिलेगा फिर। कौन? ओ चल फिर, मेरे को झूला झूलना है, पर अभी नीचे जाएंगे पहले गाइस। लेट्स गो। आई विश आपको नज़ारा देखने को मिलता, पर यहाँ से भी जो व्यू मिल रहा है ना गाइस बहुत सुपर्ब है, पर सामने से वो अच्छा सा फीलिंग आता है। तेरा काम छोड़ेगा नहीं, तेरा काम छोड़ेगा नहीं, तुम हमको भी गाया। रुक जा तुम, चलो पानी मार। रुक जा, हम धक्का मार देगा तेरे को यहाँ से। लोग आ रहे हैं धीरे धीरे। लेट्स गो गाइस। यहाँ पर एक फॉल में हम लोग आ गए। ये मतलब फर्स्ट फॉल है और नीचे और एक है, ये छोटा सा है, बड़ा वाला नीचे है, वो और भी बहुत ज्यादा क्लोज लुक मिलेगा गाइस। चलो ध्यान से, 1 2 मत कर तू तो आया ही ठीक है गाइस। लेट्स गो। गाइस देखो, ये छोटा सा वाटरफॉल्स है। तो गाइस हम लोग अभी यहाँ पर है, ये वाला है, तो अभी नेक्स्ट सेकंड वाला में जा रहे हैं हम लोग। शायद मम्मी लोग नहीं आ रहा है क्योंकि बहुत छोटा है ना शायद सीढ़ी। लेट्स गो गाइस, हम लोग जाते हैं नेक्स्ट फॉल्स में, वहाँ पर जाके मैं आपको व्यू दिखाता हूँ। लेट्स गो, दिस इज द वे, लेट्स गो लेट्स गो। अरे तुम ऊपर क्यों आएगा? पता क्यों? तुमको कुछ करना है क्या? अच्छा बताना चाहिए था। चलो गाइस, उसको करना होगा। नहीं पब्लिक सोच रही है, पब्लिक शौचालय हो जाएगा ना। ओके, यहाँ से एक सीढ़ी है, जा रहा है। ओ हाँ, पहले वहां से व्यू पॉइंट लेते हैं। कम, अभिषेक नहीं पता कहाँ मर गया, जल्दी आ जाए वो बस। गाइस ये सीढ़ी पे खतर। गाइस हम लोग पहुंच गए। ये देखो पूरा फॉग है गाइस, यहाँ पे पूरा ये कितना मस्त लग रहा है। ये है वाटरफॉल्स। ओ भाई मतलब मेरे को चक्कर आ रहा है यहाँ पर खड़ा होते हुए। ओ भाई देखो यार, नीचे है पूरा खाई यार, देखो कितना मस्त है। मैं भी इसको ऊपर वाले में जाने वाली हूँ, ऊपर एकदम। ये देखो यहाँ पर पूरा फॉग है, कुछ नहीं दिख रहा। और हमें चलो वहाँ पर चलते हैं, ठीक है? मैं आपके लिए यहाँ पर आई व्यू पॉइंट दिखाने के लिए। लाइक करना, वीडियो को शेयर भी करना। यहाँ पर 2 वे है, एक यहाँ पर एक वहाँ पर। नहीं पता मेरा बहन कहाँ गया, पर हम लोग यहाँ पर जा रहे हैं गाइस। मैं आपको देखो गाइस, मैं पूरा भीग गया, लाइक पूरा भीगा हुआ हूँ मैं। इतना ज़्यादा मतलब फॉल्स के पास आके इतना ज़्यादा बारिश होता है ना फॉग की वजह से। ओह माय गॉड, मैं क्या बोलूँ गाइस। यहाँ पे एक बार चेक कर लेते हैं, यहाँ से व्यू पॉइंट क्लोज है एकदम। यहाँ पर मैं उठ जाती हूँ गाइस। देखो हम लोग ऊपर जाएंगे अभी। ओह गाइस, चलो ऊपर जाते हैं, इसको धक्का मार के फेंकेंगे अभी।
गाइस चलो चलो चलो, मजा आ रहा है। Let's go. हाँ तेरे को ही फेंकेगा हम। आजा अभी, आजा मैं तेरे को बताता, आजा आजा अभी, नहीं यहाँ पर आजा आजा। दूसरा में जाना, जल्दी आ, तू तो आयो ना उसके दिखती का नहीं फेंकता मैं पानी, आजा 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 ना, नहीं फेंकता मैं पानी, आजा आजा। बदला ठीक है वाओ यार, कितना ऑसम, वाओ लाइक गाइस देखो पानी इतना क्लियर, ओ माय गॉश। ये पता वहाँ पर कहाँ जाते हैं? ओ माय गॉड गाइस सी, इतना वाओ, फॉल के ऊपर आ गए हम लोग, फॉल्स के। हाँ कुछ नहीं, चलना यार, भीगी तो गए। हाँ पानी पिछला है, हाँ ऐसा लग रहा है कि तुमको भाग के लेके चला जाएगा ये पानी। नहीं गिरेगा तो फिर साला पूरा भीगेगा एक बार पहले। क्या जाना जाना, तुमने हम फोटो खींचेगा, हमको पानी का वहाँ पर जाना है। चलना एक बार चलना, एक साथ चलना, आ जाना। कहाँ पानी में जा रहा है? आजा तू तो आया, चलो इधर जाए। हे जूता खुला था तेरे, फोटो तुलते में चलो, हम नहीं फोटो तुलते में जूता खुला था इधर में दिखे हम लोग पानी का नंबर। हाँ हमें जूता खुलता है फिर ये यस यस, अभी भिगा सकता है अभी भिगा सकता है। वाह गाइस यहाँ से फॉल्स है, देखा गड्ढा है, ऐसे करके यार, जा वहाँ जा। ओए भीगे पे पेन गया, हाँ? तो पेन गया वहाँ पे, साइड नहीं नहीं पेन नहीं वहाँ पे, ऐसा और हो गया। ये गंगा जल छिटा रहा है, ओए गंगा जल छिटा रहा है, ऐसा उड़ा दे सबको, हट बंद कर, बड़ा मजा नहीं याद रखना। माटी है सैंड है, किससे जाना होगा? Let me vlog it, okay guys? फोन गिर जाने से मेरे गलती नहीं है। पैर क्या है? अंदर घुस गया। पेन का मैं सोचती है फिर साला, और हम एक्स्ट्रा पेन नहीं पहन के आए जो हम भी हम क्या वाह पागल हो गए तो चट्टी पहन के घूमने लगा रे। अभी तो सीधा जा उधर कितना पैर देख, मेरा इतना पसंद, तेरा कितना पसंद, दीदी स्टैंड होतुनु इते यो आइताছে না দিদি, আমি यो দি দেখো মা কল করছে। चलो
हाय बाय बहन रुक जा नहीं डोंट गाइस पूरा भीग गया तो ज़्यादा ही भीग के बहुत तेज बारिश आ रहा है ओह माय गॉड तेरे कज़न गए कैसा ये वाटरफॉल वाला हुआ है क्या? उसमें तो है गाइस पूरा भीग गया बहुत ज़्यादा बहुत तेज़ बारिश है देख रहा है आपको कुछ रास्ता कुछ भी नहीं दिख रहा दवाई लेने जा रहे हैं हम लोग क्योंकि इसका सडनली बीच में हेल्थ ख़राब हो गया तो अभी हम लोग चेरापूंजी बाज़ार में जा रहे हैं हम लोग चेरापूंजी घुस गया हम लोग चेरापूंजी तो घुस गया ना तो हम लोग अभी दवाई लेने जा रहे हैं चेरापूंजी बाज़ार में हम लोग अभी फिलहाल के लिए दवाई के लिए पेट दर्द कर रहा है उसका तो नहीं तो लाइक वो घूम नहीं पाएगी उसके लिए आए हैं हम लोग तो अभी हम लोग पहले दवाई ले लेते हैं